हाय गाइस, आज ना मैं बना रही हूँ 1 मिनट एगलेस माइक्रोवेव मग केक। मग में मैंने मैदा लिया है, कोको पाउडर, पाउडर्ड शुगर, बेकिंग पाउडर और मिल्क। दैट्स इट। कोई अंडा और कोई ऑयल नहीं ऐड कर रही हूँ, बस इतना ही काफ़ी है जितना ऐड किया है। इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और माइक्रोवेव में रख दूँगी जस्ट फॉर 60 सेकेंड्स। बहुत ज़्यादा देर तक के लिए माइक्रोवेव में नहीं रखना है, वरना वो फिर वो हार्ड और रबरी हो जाता है। उसको मैं टॉप कर रही हूँ वनीला आइसक्रीम के साथ, बिकॉज मुझे वनीला आइसक्रीम बहुत पसंद है। आपको जो आइसक्रीम पसंद हो आप उसके साथ सर्व करना और मुझे कमेंट्स में बताना कि आपकी फेवरेट आइसक्रीम कौन सी है। ज़रूर ट्राई करना, मुझे बताना कि कैसा लगा। आई होप यू लाइक द वीडियो। अल्लाह हाफिज़, बाय।